अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे और आपके लव बर्ड भी अच्छे होंगे कि कोई ने अंडे दे दिए होंगे, कोई ने अंडे नहीं दिए होंगे। ये देखो, ये मेरी लव बर्ड का केज इतना बड़ा है। खोलूँगा, खोलने पे ये सब लव बर्ड देखो कितना मस्त जोड़े। ये देखो इनका फीडा है, सब है। इनके हेल्थ भी बहुत अच्छी है। ये देखो ये घोंसला, इसके अंदर मेरी मादी बैठ रही है और ये घोंसला खाली पड़ा है बॉक्स। और ये 2 बॉक्स भी लगाया हूँ, एक बॉक्स इधर से लगाया हूँ और एक बॉक्स इधर। और ये कैल्शियम बर्ड को आपको दिखा, ये देखो ये कैल्शियम बर्ड। और ये सब मेरी लव बर्ड है। ये देखो दोस्तों मेरे लव बर्ड का पानी एकदम साफ। और इसके अंदर घोंसले के अंदर कुछ है, ये देखो सब लव बर्ड। चलो दोस्तों, अभी मेरे भाई के इधर जाएंगे लव बर्ड देखने। और आपको अगर ऐसी लव बर्ड बनाने का है तो रात में गेहूँ भिगा के रख देने का और सुबह खिला देने का, तो लोग ब्रीड जल्दी करेंगे। चलो अभी मेरे भाई की लव बर्ड देखने आते। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये देखो मेरे भाई के लव बर्ड के इधर आ गए। चलो अब मेरे भाई तुम्हारे को सब बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखो हमारे लव बर्ड कैसे है जानला। ये अभी बच्चा हुए हैं, रुको आपको हम निकाल के बताते हैं बच्चा। ये देखो ये मेरे भाई के लव बर्ड का बच्चा है, बहुत खूबसूरत है। ऐसा बच्चा मिलने भी जाएगा तो मिल नहीं पाएगा। ये देखिए, आप इधर देखिए, ये देखो इनकी पूंछ नहीं है तो ये हिसाब से हम लोग को अच्छा लगता है। देखो ये बच्चा है, देखो कितना प्यारा है, हाथ पे भी बैठता है मेरे भाई के। ये देखिए, देखो देखो देखिए देखिए, उड़ता नहीं है मगर ये देखो मेरे दोस्त की लव बर्ड, ये देखिए प्यारी, दोस्तों, बहुत खूबसूरत, मगर इनकी पूंछ नहीं है बस। ये अभी बच्चा है भाई, ये देखिए इनकी पूंछ नहीं आ रही है। और इनके गाल पे देखो बिल्लू बिल्लू कितना मस्त है। ये दिखा रहा नहीं है अपनी उसके। चलो अभी इनके माँ बाप के इधर अंदर बॉक्स के अंदर से अभी देखेंगे। मेरा दोस्त बता, ये देखो इनका बाप, ये काटे इनका बाप देखिए। और ये वाली लाला को वाली बहुत मारती है, उससे बॉक्स छीनने की कोशिश कराना चाहते हैं। आपको ये देखो, इसके अंदर एक व्हाइट वाली भी है, ये देखिए उसने अंडे दिए 3-4। ये देखिए ये हमारा नर, उनके बाप, ये उनका बाप और ये बेटा। देखिए व्हाइट वाली इनने मादी है, ये इनने अंडे दे चुके हैं। बाकी अंदर तक मोबाइल नहीं आ रहा है तो अब हम आपको अंडे दिखा सके। अब हम कराते हैं इनकी लड़ाई, इससे इनकी लड़ाई कराना चाहते हैं हम। ये देखिए इनकी हम लड़ाई कराना चाहते हैं। 2 मिनट। अरे ये देखिए हमारे नर और इधर कुछ आपको अंडे दिखेंगे और हमारी प्यारी सी व्हाइट लव बर्ड। अब हम झगड़े कराएंगे इनके। बड़े को बाहर निकल गया खुद ही निकल गया। ऑन कर जल्दी। जोनी था। ठीक है, ये देखो हमारे दोस्त ने, मेरे भाई ने उसको ढाप दिया है ताकि इन दोनों की अभी लड़ाई कराएंगे, नर और इसकी। नहीं तो मादी अंदर घुस सकती है। हाँ, नहीं तो ये मादी बॉक्स छीनने की कोशिश करती है। अब ये मादी को पकड़ेगा। मेरे भाई डरते नहीं इतना लव बर्ड से। चलो इनको निकाल दे। ये देखो ये मादी बहुत खूबसूरत है। ये देखिए लाला को, देखो लाला को, बाकी काटी भी है। ये देखिए, ये देखो ये देखिए इन लोग अंडे पे बताओ। ये देखिए फीमेल।
ये फीमेल है। अंडे पे अभी फ्लैश चालू इसलिए आपको दिख नहीं पा रहा है। ये नहीं तो देखिए, अंडे पे ये काटती भी है, ये देखिए बहुत गंदा गंदा काटती है। मगर हम लोग को चाटती है। ये देखिए, अब हम छोड़ देंगे इसको। देखो अब हम छोड़ देंगे। ये देखिए, ये देखिए ये देखो कैसा लड़ेगी, ये देखिए आप। अब देखते रहे सिर्फ नर का कमाल देखो। अभी ये देखिए कैसा लड़ रहा है, भड़क गया है। कैसा लड़ेगी आप देखिए, देख सकते हैं आप। फटके मार बे, देख रहे कैसा लड़ रहे, देख रहे आप। ये देखिए, आप खुद ही देख सकते हैं इनका बच्चा भाग गया है। बच्चा भाग रहा है। ये देखिए, ये देखो ये लाल आंख वसीस काली आंख, वो लाल आँख की और ये काली आँख। रेड आई है, रेड आई। ये देख सकते हैं आप गौर से। मेरे भाई के पास बहुत खूबसूरत खूबसूरत लव बर्ड है। और ये उनका मटका और ये उनका बॉक्स। बाकी वो बॉक्स के अंदर जाती है बोल के हम थैली लगा चुके हैं। देखिए गौर गौर से देख चुके हैं। फिलहाल हम लोग की लव बर्ड की वीडियो लंबी हो गई है, इस वजह से हम लोग को थोड़ा अभी आधा ही दिखाना पड़ेगा। फिर भी हम लोग झगड़े की वीडियो तुम्हारे को दिखाएंगे। ये देखिए इनको, ये देखिए कैसा काट रही है। और सब्सक्राइब ज़रूर करें, सब्सक्राइब कमेंट लाइक ज़रूर करें। ये देखिए नर, ये देखिए इनको अंदर छोड़ दो। बस अभी ख़त्म, अभी इन दोनों लड़ेंगे। देखो ये देखिए ऐसा लड़ेंगे। ये उनका बच्चा और ये दोनों नर और बाप, बेटा और बाप दोनों सेम है। ये देखिए सलाड छोड़ रहे, लड़ रहे इन दोनों। ये बहुत प्यारी मादी रेड आई की। ये देखिए इन लड़ रहे। अब हम आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाएंगे क्योंकि लड़ पाएंगे। ये देखिए लड़ रहे, ये लोग एक दूसरे को देख रहे हैं। बाकी ये लोग फ्लैश की वजह से डर रहे हैं। थोड़ा दूर चलते हैं। अब लड़ेंगे। ये पिंजरा अलग है और ये एक पिंजरा अलग है, हम दोनों को जोड़ चुके हैं। ये देखिए वो घर के अंदर घुस जाती है येल्लो वाली बोल के हम उसको अंदर रखे। देखिए अब हम लड़ाएंगे, अभी हम लड़ाएंगे इनकी। ये देखिए देखिए देखिए, ये देखिए देखिए रे, अब हम लड़ाना चाहते हैं इनको। ये देखिए अब हम लड़ाएंगे और ये उनका बच्चा खेल रहा है। इसमें कुछ ना कुछ चूल्हे कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। ये देखिए अब इसको लड़ाएंगे। देखिए अब मारेगा। अब नर बहुत भड़कम में आ गया नर। क्या पता नर की भी लाल आँख हो सकती है, हो जाएगी। बहुत खतरनाक लड़े नर है। ये देखिए सब नर में से सबसे गंदा मार रहा था ये नर। ये देखो नर फ्लैश के इतना पालतू हम लोग के मोबाइल तक की चढ़ता है ये। और हुक्का पीते टाइम भी आता है। ये देखिए भाग रहा है, उड़ रहा है। और अब हम इनको पकड़ के डाल देंगे अंदर क्योंकि ये ज़्यादा लड़ाई फ्लैश का जिसे डर रहे बोल के लड़ रहे नहीं है। अब हम नेक्स्ट टाइम सब्सक्राइब करिए, नेक्स्ट टाइम हम आपको एकदम बिल्ली वाली दिखा। ये पकड़ लिए मेरे दोस्त ने। ये देखिए काट देखो, नर ने, हम लोग सुबह लड़ाए थे, नर ने इधर मारा उसको। ये देखो कहाँ गया भाई, जरा वो बताओ जिधर नर ने इसको मारा है। ये देखो गौर से देखो, देखिए देखिए चमड़ा दिखा। ये देखो इधर नर ने मारा है। ये फिर भी काटती है। देखो इनके लिए हमने अलग के सेटअप करा है, जेल है उनका, बल्कि खूब गंदा है। अभी हम हमारे को साफ करने का हम बहुत प्रोटेक्ट करते हैं इनको। ये देखो इधर सब्जी वब्जी लगा के रखे, बहुत प्रोटेक्ट करते हैं। कोथिमीर डालने का है। ये देखिए दोस्त, उसने अंडा दिए और एक बच्चा कर दिए। बाकी अब हम थैली निकाल लेते हैं। ओके, बहुत प्यारी चिड़िया है भाई। ये देखिए दोस्तों ये खून, ये लोग एक दिन लड़ाई कर रहे थे, अचानक वाइट वाली का पैर फट के खून आ गया। ये देखिए खून, ये देखिए वाइट चिड़िया अपने अंडे को प्रोटेक्ट कर रहे थे। ठीक है दोस्तों, हम अगली बार आते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
दोस्तों सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़रूर करें सब्सक्राइब ताकि हमारी वीडियो आपको पहले आया करे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।